हेलो दोस्तों, एक इलेक्ट्रॉनिक में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हो आप सभी? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों यहाँ पर जैब्रोनिक का होम थिएटर आया है जो कि दोस्तों टावर होने वाला है। तो ये छोटे टावर में जिसमें दोस्तों इसमें ट्रांजिस्टर भी हो सकते हैं या 20-30 आईसी भी हो सकती है। अभी हमें कुछ पता नहीं है इसमें, ठीक है। तो इसके दोस्तों मैं अभी आपको आवाज सुना देता हूँ और कैसा इसका मॉडल नंबर भी आपको मैं यहाँ पर दिखाता हूँ। पीछे की साइड इसमें दोस्तों मॉडल नंबर होता है जो कि यहाँ पर अभी मैं आपको दिखा देता हूँ। वैसे इस वाले में मॉडल नंबर इसमें नहीं है, ठीक है। इस वाले में मॉडल नंबर नहीं है बिल्कुल भी। तो ये दोस्तों लोकल वाला है जो कि दोस्तों छोटे होम थिएटर आते हैं इसमें। वैसे इसका ये देख सकते हैं आउटपुट इसमें ये 50 वाट का है, ठीक है। पावर जो आरपीएम आरएमएस है और एसी 220-240 से चलता है 50 हर्ट्ज से, ठीक है। तो इसमें दोस्तों मॉडल नंबर यहाँ पर नहीं लिख रहा है, पर जैब्रोनिक की चिट भी है और जैब्रोनिक का आगे आपको दिखा भी दिया था, पैनल भी है। तो अभी मैं आपको इसे चला के दिखा देता हूँ सीरीज में। तो सीरीज के लिए दोस्तों इसे यहाँ पर चलाना होगा। तो मैंने यहाँ पर प्लग लगाया तो कुछ इस तरह की आवाज आ रही है, आप देख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर ब्लूटूथ भी है, जबकि दोस्तों बिल्कुल इसे साइलेंट रहना चाहिए था। यहाँ पर साइलेंट नहीं है, ठीक है। मैं मंदी आवाज कर दिया फिर दोबारा से। यहाँ पर अभी देख सकते तेज है, मैंने बिल्कुल लो कर दिया इसकी आवाज। तो फिर भी दोस्तों ये ऐसी आवाज कर रहा है, यानी कि इसका जो बेस वाला स्पीकर है ना वो ऐसी आवाज कर रहा है, ठीक है। कुछ भी हो सकता है दोस्तों, हमें इसके पहले से बंद करके हमें खोल के देखना होगा पीछे की साइड से। पीछे की साइड दोस्तों इसके पेज दे रखे हैं कुछ, और इसे खोल के अभी देखते हैं। दिख रहा सही? ठीक है दोस्तों, यहाँ से इसके पेज खोलते हैं और आपको फिर बिल्कुल दिखाते हैं लाइव इसमें क्या दिक्कत हो सकती है, ठीक है। तो वीडियो को लास्ट तक देखना दोस्तों, तभी अच्छे समझ में आने वाली है कि हम कैसे कैसे फॉल्ट को पहचानते हैं, ठीक है। फॉल्ट को पहचानने का तरीका आना चाहिए। अगर दोस्तों हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, और कर रखा है तो बहुत अच्छी बात है। साथ में बेल आइकन प्रेस कर लेना, जिससे कि आपको इलेक्ट्रॉनिक से रिलेटेड न्यू वीडियो मिलती रहे। इसके जितने भी पेज हैं यहाँ पर खोल लेते हैं, क्योंकि कुछ ही दे रखे हैं इसमें पेज, ज्यादा नहीं है, छोटे वाला है ना इस वजह से। तो जैब्रोनिक में दोस्तों ऐसे आते हैं पेज जो थोड़े से हो, और जो बड़े वाला होम थिएटर होता है टावर उसमें कुछ ज्यादा होते हैं। तो यहाँ से हमने इसे बिल्कुल खोल लिया है। अब जो इसकी डोर है यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ से मैंने इसे प्रेस किया बाहर की साइड को, और इसे यहाँ से खोल के देखते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों 20-30 वाली आईसी लगा रखी है, ठीक है। और यहाँ पर काम भी कर रखा है किसी ने। तो अभी देखते हैं यहाँ पर, हाँ ये 20-30 वाली आईसी है, जो कि दोस्तों हमें यहाँ पर फॉल्ट अलग ही दिख चुका है। वैसे जल रही है, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो रेजिस्टेंस है ये भी जल चुकी है। तो अभी मैं आपको दिखा देता हूँ थोड़ा सा जूमिंग करके, ठीक है। आप देख सकते हैं दोस्तों ये वाली जो आईसी है बिल्कुल जल चुकी है। तो हमें पहले इसकी आईसी का वो देखना होगा कि कितने ओम से दिखा रहा है और कितने नहीं दिखा रहा है, ठीक है, मल्टीमीटर से। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर मल्टीमीटर ले लिया जो कि हमें डायोड मोड पे लगाना है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर डायोड मोड पे लगा लिया मल्टीमीटर को। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ थोड़ा इसे पास करके। तो पहले आपको ये आईसी देखनी है, आईसी का पिन आउट थोड़ा जूमिंग करके दिखाइए, ठीक है। ये वाले जो है पिन नंबर 1, पिन नंबर 2, पिन नंबर 3, फिर 4, फिर 5। तो पिन नंबर 3 पे यानी कि 4 पे आपको प्रोब रखनी है ब्लैक वाली, फिर रेड वाले से 3 पे चेक करनी है, ठीक है। 3 पे आपको मैं दिखा देता हूँ यहाँ पर सही से, ये 567, ठीक है। कभी दिखा दे रहा है और कभी चली जा रही है, ठीक है। फिर ऐसे ही पिन नंबर 5 पे देखेंगे, ठीक है। यहाँ पर भी 1080 दिखा रहा है। यहाँ पर दोस्तों ये जो आईसी है ये बेस के लिए है, जिसमें दोस्तों आवाज आ रही थी वो वाली आईसी है ये, ठीक है। ऐसे दूसरे वाली आईसी चेक करेंगे पिन नंबर 4 से पिन नंबर 3 पे, पिन नंबर 5 पे, ठीक है। इस पे दोस्तों बिल्कुल करेक्ट दिखा रहा है, ठीक है, 561, 562। तो ऐसे ही इस वाले पे चेक करेंगे तीसरे वाली पे। वैसे तीसरे वाली पे या दूसरे वाले पे हमें कोई मतलब नहीं है। तो यहाँ पर हमें चेक करते हैं तीसरे पे और पिन नंबर 5 पे, ठीक है। ये बिल्कुल सही दिखा रहा है। पर जो ये आईसी है दोस्तों ये कभी दिखा दे रहा है और कभी नहीं दिखा दे रहा है। थोड़ा सा मैं पास में दिखा देता हूँ आपको करके। इसके कुछ देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर प्रिंट भी जल रहे हैं। क्या पता दोस्तों इस वजह से दोस्तों यहाँ पर खराब है आईसी, या हमारी इस वजह से ये दिक्कत कर रहा है, ठीक है। तो पहले प्रिंट सफा करते हैं और फिर इसे निकाल के देखते हैं, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर थिनर ले लिया जो कि हमने पेट्रोल भी इसमें मिक्स कर रखा है। तो इस पर पहले हल्का सा प्रेस करते हैं पेट्रोल को और देखते हैं कि प्रिंट कौन सा जल रहा है। फिर उसी हिसाब से दोस्तों यहाँ पर हमें काम करना होगा। तो अभी मैं इसे प्रेस करके इसे निकाल लेता हूँ पेट्रोल को, क्योंकि इसकी
जो नोजल है वो बंद हो चुकी है। ठीक है, यहाँ से पहले से सफा करते हैं, क्योंकि पीसीबी को अच्छे से सफा करना होता है, जब भी हमें पता होता है कि हमारा फॉल्ट किस चीज में है। तो यहाँ पर दोस्तों पीसीबी मैंने वैसे सफा कर लिया है, तो फिर भी दोस्तों यहाँ पर जो प्रिंट है वो जल चुकी है, तो आप देख सकते हैं पास से थोड़ा सा। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रिंट कुछ इस तरह से हो रहे हैं। तो अभी हमें दोबारा से इसकी सोल्डिंग करके फिर चेक करना होगा। तो सोल्डिंग के लिए दोस्तों मैं यहाँ पर आयरन को लेता हूँ और फिर आपकी सोल्डिंग करके दिखाता हूँ। इसकी सोल्डिंग करनी होगी हमें यहाँ पे दोबारा से, और प्रिंट भी देखना होगा कि कहाँ से हमारा सही है कहाँ से नहीं। ठीक है, यहाँ सोल्डिंग कर दी है। अभी चेक करते हैं दोबारा से प्रिंट को। तो फिर मल्टीमीटर लेना होगा, फिर से चेक करते हैं इसे दोबारा। पिन नंबर 4 से पिन नंबर 3 पे 561 852। तो इस आईसी को निकालना होगा, क्योंकि ऐसा भी हो जाता है कि बार बार अगर फूक जाती है या प्रिंट उसके में यहाँ पर ये जो पीसीबी होती है प्रिंट फूकने के कारण दोस्तों जब भी आवाज करती है, या तो आईसी को बदल देंगे या फिर चेक करके देखते हैं कि आईसी हमारी खराब है या सही है। बस हमें बदलना होगा पहले आईसी को। ठीक है, उसके हिसाब से हमें पता चल पाएगा कि हमारे दोस्तों ये फॉल्ट आईसी में है या हमारे प्रिंट में। ठीक है, तो इस आईसी को बदलते हैं और फिर दिखाते हैं। तो दोस्तों हमें यहाँ पर डिसोल्डिंग वायर लेना होगा, जिससे कि दोस्तों हमारे प्रिंट जो बिल्कुल अच्छे से सफा हो सके। तो थोड़ा जूमिंग करके दिखाइए। कुछ इस तरह से यहाँ पर दोस्तों हमें प्रिंट को सफा करना होता है। ठीक है, प्रिंट सफा करने के लिए दोस्तों डिसोल्डिंग के वायर का जरूर यूज करें, वरना दोस्तों हमारे जो प्रिंट है ना वो हमारे खराब हो सकते हैं अगर डिसोल्डिंग वायर का यूज नहीं करेंगे तो। ठीक है, यहाँ पर हमने इसे सफा किया। ऐसे इधर से करते हैं, हल्का सा आपको लगा के रखना है, प्रेस करके आयरन को आपको बस यहाँ पर इसे झटक देना है। ठीक है, उसके बाद दोस्तों हमारे प्रिंट जो है सफा हो जाएंगे बिल्कुल। तो अभी मैं वही यहाँ पर करके दिखा रहा हूँ आपको। ठीक है, तो बिल्कुल प्रिंट को सफा करना होता है जड़ से, क्योंकि जब भी आईसी वाईसी या कोई कंपोनेंट होता है तो तभी अच्छे से निकल पाती है, और प्रिंट भी अच्छे से यहाँ पर दोस्तों सफा हो जाता है। ठीक है, तो हल्का से इसे लगा के रखना है, और फिर यहाँ पर प्रिंट सफा हो चुका है। तो अभी यहाँ पर दोस्तों इसे निकाल लेते हैं आईसी को। जो सी आईसी थी हमारी, ये वाली आईसी थी इधर की बेस वाली। तो इसे यहाँ से खोलते हैं और निकालने की कोशिश करते हैं इसे। ठीक है, यहाँ पर खुल चुकी है, इसका पेच है। अभी अच्छे से पेंट सफा नहीं हुआ है, इस वजह से यहाँ पर नहीं निकल पा रही है आईसी। तो दोबारा से करते हैं सफा। तो यहाँ पे दोस्तों प्रिंट बिल्कुल अच्छे से सफा हो चुके हैं, तो इसे यहाँ से निकालने की कोशिश करते हैं। ठीक है, ये निकल चुकी है। तो इसका नंबर दोस्तों अभी मैं यहाँ पर वैसे सही से चमक नहीं रहा है, क्योंकि वैसे 2030 आईसी है ये। ठीक है, ये 2050 भी हो सकती है, तो थोड़ा आपको मैं दिखा देता हूँ। ठीक है, तो ये दोस्तों 2030 वाली आईसी है, तो इसकी जगह हम 2050 भी लगा सकते हैं। ठीक है, क्योंकि वो ज्यादा वाट की होती है और अच्छी तरीके से चलती है। तो इसे लगाते हैं दूसरे को। तो ये दोस्तों 2050 आईसी है, आप देख सकते हैं थोड़ा इसका नंबर। ठीक है, ये 2050 आईसी आप देख सकते हैं। हीट कंपाउंड लगा सकते हैं, वरना दोस्तों ऐसे भी लगा सकते हैं, क्योंकि पुराने वाले में हीट कंपाउंड था। तो पहले हम दोस्तों इसे लगाने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर जैसे हमने यहाँ पर लगाई थी, फिलहाल मैं अभी आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं ये प्रिंट बिल्कुल जल चुके हैं। ठीक है, इसे प्रिंट को सफा करना होगा, और इसकी ये जो रेजिस्टेंस है ना, ये भी चेक करनी होगी कि हमारी रेजिस्टेंस ये फूक चुकी है या हमारी सही है। रेजिस्टेंस को चेक करने का तरीका दोस्तों आप दूसरे चैनल पे देख सकते हैं, जिधर हमारे दोस्तों 2030 आईसी दूसरी वाली लगी है। ठीक है, उसी हिसाब से दोस्तों यहाँ पर लगा सकते हैं। तो इसका नंबर देखना होगा, फिर हम यहाँ पर लगाते हैं। इस वाली आईसी को चेक करते हैं और रेजिस्टेंस को इसे पहले ऑटो पे से हटाते हैं, और यहाँ पर रेजिस्टेंस को चेक करते हैं कि रेजिस्टेंस सही दिखा रही है भी है या नहीं दिखा रही है। मैंने रेजिस्टेंस को चेक करने का तरीका बताया था दोस्तों, एक ऐप होता है, ऐप के थ्रू भी देख सकते हैं। और यह हम दोस्तों मैंने आपको उसमें वीडियो भी बनाई थी कि कैसे इसे पहचान सकते हैं। 4.5 की है। ऐसे दूसरे वाली रेजिस्टेंस को चेक करते हैं, तो आप देख सकते हैं बिल्कुल ठीक है, यानी कि रेजिस्टेंस ठीक है। बस सिर्फ हमारे दोस्तों आईसी में दिक्कत है। तो आईसी को चेंज करते हैं और फिर देखते हैं। तो नई आईसी दोस्तों मैंने यहाँ पर लगा दी है, और इसमें पेच कस लेते हैं।
ठीक है, यहाँ पर अच्छे से पेच कसते हैं और फिर देखते हैं कि हमारे ये काम करता है या नहीं करता है। इसके लिए तो हमने यहाँ पर दोस्तों बिल्कुल अच्छी तरह से कर दिया है। तो इसका प्रिंट अभी रह चुका है, तो अभी दोबारा से खोलनी होगी क्योंकि ये प्रिंट अच्छे से यहाँ पर लग नहीं पाया क्योंकि ये जल रहा है। ठीक है, पहले से करते हैं फिर दिखाते हैं कि सोल्डिंग करते हैं। दोस्तों यहाँ पर बिल्कुल अच्छी तरह से प्रिंट हो चुके हैं सपा, और यहाँ पर सोल्डिंग करके इसे देखते हैं कि हमारे ये चलता है नहीं चलता है। ठीक है, ओपन में ही आप चेक भी कर सकते हैं, बंद करने की जरूरत नहीं है। क्या पता दोस्तों दोबारा से आप इसे खोल लिए और फिर करिएगा, तो इस वजह से दोस्तों आप इसे खोलने पे ही चेक कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर रेजिस्टेंस की भी सोल्डिंग कर देते हैं, रेजिस्टेंस की भी यहाँ पर हट चुकी है सोल्डिंग। तो यहाँ पर फिलहाल वैसे बिल्कुल सोल्डिंग हो चुकी है, तो हम यहाँ पर ब्लेड से या प्रोब से एक बार सपा करते हैं। ठीक है, क्योंकि ऐसा हो जाता है दोस्तों, अगर सोल्डिंग बन जाती है ना, सोल्डिंग बॉल, तो उसमें दोस्तों टच होने की संभावना हो सकती है। तो इस वजह से पहले हम यहाँ पर सपा करते हैं और फिर देखते हैं। ठीक है, मैंने यहाँ पर बिल्कुल अच्छी तरह से यहाँ पर आईसी लगा दी है, तो चेक करके देखते हैं कि हमारा ये कामयाब होता है या नहीं होता है। तो फिलहाल दोस्तों आप सीरीज से भी दूसरी में ही लगा सकते हैं ऐसी। तो अभी भी दोस्तों वही आवाज है। ठीक है, आप देख सकते हैं। तो इसमें दोस्तों आपका स्पीकर भी खराब हो सकता है। स्पीकर को चेक करने के लिए दोस्तों एक तरीका है, आपके लिए एक्स्ट्रा स्पीकर होना चाहिए। ठीक है, एक्स्ट्रा स्पीकर कौन सा, जो आप चेक कर सको। तो यहाँ से पहले से हटाना है, ये स्पीकर के वायर है, स्पीकर के वायर हटा लेते हैं और फिर चेक करते हैं। तो स्पीकर के वायर के लिए दोस्तों हमें यहाँ से इसे बिल्कुल ही ओपन करना होगा क्योंकि इसमें लगी हुई है ग्लू। तो ग्लू हटा लेते हैं। तो यहाँ से वैसे मैंने पूरा कनेक्टर निकाल दिया है, आप देख सकते हैं। अब इसके लिए दोस्तों पहले हम यहाँ पर सोल्डिंग करते हैं, ये ऐसे भी चेक कर सकते हैं। तो उसके लिए दोस्तों हमें पहले इसे ओपन करना होगा। ये वायर है हमारा स्पीकर का। ठीक है, तो स्पीकर का वायर चेक करेंगे यहाँ पर अलग से लगा के कि हमारे स्पीकर में तो दिक्कत नहीं है। ठीक है, पहले मैंने आईसी दिखाई आपको, तो ये हमने लगा, यहाँ पर लगाते हैं इसे। अब ये वायर है, इसे चेक करते हैं। तो यानी कि हमारे दोस्तों बोर्ड में दिक्कत है। तो बोर्ड के लिए दोस्तों वो रेजिस्टेंस जो मैंने आपको दिखाई थी, उसी रेजिस्टेंस को चेक करना होगा दोबारा से। तो यहाँ पर ये दोस्तों रेजिस्टेंस है, इनकी रेजिस्टेंस की वैल्यू बदल जाती है, उसके हिसाब से भी दोस्तों हमारी ये दिक्कत बनती है। ठीक है, रेजिस्टेंस को चेक करते हैं, सारी रेजिस्टेंस। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर इसकी रेजिस्टेंस भी बदल दी थी और इसकी आईसी ये वाली। ठीक है, दोनों आईसी मैंने बदलनी पड़ी। और तीसरी दोस्तों मैंने ये भी चेक की कि इसमें 4558 और जो मैंने आपको रेजिस्टेंस दिखाई थी यानी कि 4.5 ओम्स की, उसकी जगह मैंने दोस्तों छोटे वाली रेजिस्टेंस लगाई है यहाँ पर। ठीक है, रेजिस्टेंस का पर इसमें फॉल्ट नहीं था, बस इसमें क्या था, आईसी का फॉल्ट था। तो मैंने दोस्तों ब्रिज में आईसी थी दोनों, तो मैंने आईसी को बदल दिया है। और क्योंकि कभी कभी दोस्तों ऐसा भी हो जाता है कि अगर हमें फॉल्ट समझ में नहीं आता है, तो ब्रिज वाली जो आईसी होती है इसके साथ लगी हुई, उसे भी चेक कर सकते हैं। ठीक है, मल्टीमीटर में तो सही दिखाता है, पर वर्किंग में दोस्तों हमारी वो ख़राब होती है, तो हमें वो चेक करनी होती है। तो हमें अभी आपको चला के भी दिखाना होगा। तो यहाँ पर दोस्तों मैं इसे चला के दिखा देता हूँ आपको। ठीक है, तो यहाँ पर बिल्कुल अच्छी तरह से इसका प्लग जो है वो लगा दिया, यानी कि जिक जिसे बोलते हैं बेस वाली। तो अभी मैं दोस्तों यहाँ पर फ़ोन चला के दिखाऊँगा, यानी कि इसमें सॉन्ग फ़ोन से। ठीक है, तो यहाँ पर चल चुका है, आप देख सकते हैं बिल्कुल भी आवाज़ नहीं है। ठीक है, ये तो हिल रही है तो इस वजह से हल्की सी आवाज़ आ रही है, ऊपर इतनी आवाज़ नहीं है। तो अभी मैं इसकी आवाज़ को बढ़ा के दिखाऊंगा बिल्कुल। ठीक है, बेस की बिल्कुल अच्छी तरह से यहाँ पर लगा दिया। तो इसे यहाँ से ऑन करते हैं, यानी कि पूरा खोलते हैं। ट्रेवल मैंने बंद किया और बेस भी। ठीक है, बेस खोल दिया। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल भी अब ऐसी आवाज़ नहीं है जैसे पहले आ रही थी। ठीक है, जैसे एफएम चलता था ऐसी आवाज़ नहीं है। तो लाइक करें, शेयर करें, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वंदे मातरम।